तो दोस्तों आज हम आए थे मुल्ला जी के यहाँ, जो कि हुसैनाबाद में छोटे इमामबाड़े के बिल्कुल सामने मिलते हैं। यहाँ पर आपको मिलेगा एकदम टेम्पटिंग चाइनीज फूड और वैरायटीज भी काफी सारी। मैंने ट्राई किया यहाँ का चिकन गार्लिक और सच में क्वांटिटी काफी बढ़िया थी। एक प्लेट में जो सर्व करते हैं ना, वो 2 से 3 लोग आराम से खा सकते हैं और टेस्ट एकदम जबरदस्त। मसाले और गार्लिक का जो फ्लेवर था वो एकदम परफेक्ट बैलेंस था। जो लोग चाइनीज खाना पसंद करते हैं उनके लिए ये जगह एक हिडन जेम है और सबसे बड़ी बात पॉकेट फ्रेंडली भी है, मतलब कम प्राइस में मस्त क्वांटिटी और फुल ऑन टेस्ट। तो अगर आप हुसैनाबाद आ रहे हैं तो छोटे इमामबाड़े के सामने मुल्ला जी के चाइनीज को मिस मत करना।